अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में एल्सन का एक बहुत नाउन फॉल्ट जो कि बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे भी डिस्कस हो रहा है आजकल, जर्किंग का जो इशू है इसका, नॉकिंग कुछ लोग कहते हैं इसको, कि नॉकिंग करती है जैसे हम गाड़ी को मूव करते हैं। तो उसके बारे में गाइडलाइन मैं प्रोवाइड करना चाह रहा था ताकि आपका ये मसला हल हो जाए। ये एड्रेसेबल है। कुछ चीज़ें हैं जो रिक्वायर्ड आपको करना होगी और आपका ये इशू सॉल्व हो जाएगा। तो इसको स्टेप बाय स्टेप मैं कर देता हूँ तो आसानी से, ताकि आप किसी भी डीलरशिप पे जाके उनको बेशक ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा ताकि वो फॉलो करें और आपका ये इशू सॉल्व कर दें आपको। उसमें नंबर 1 इसकी इंजन ट्यूनिंग गाड़ी की रिक्वायर्ड होती है। प्लग जो है उसकी कंडीशन बहुत मैटर कर रही होती है। उसके साथ आपका फ्यूल फ़िल्टर जो है वो रिप्लेस होता है मोस्ट ऑफ़ द टाइम। और जब वो इसको रिप्लेस करेंगे तो आपने उनको रिक्वेस्ट करनी है कि इसका बर्निंग टेस्ट जो है ना वो करके दिखाएं आपको। और उसमें आपको बेसिकली फ्यूल की जो क्वालिटी है आपको वो नज़र आ जाएगी। और 2-3 सिम्टम है उसके। जब वो बर्निंग टेस्ट करेंगे तो अगर तो जो फ्यूल है उसके अंदर से ब्लैक स्मोक निकलता है एक्सट्रीम लेवल का, तो जो है क्वालिटी कंप्रोमाइज़ इसका ये मतलब है। दूसरे नंबर पे जब जो फायर है वो बंद हो जाएगी तो जिस ट्रे या किसी भी ऑब्जेक्ट में जिसमें वो सैंपल फ्यूल लेंगे उसकी जो बेस होगी आइदर ब्लैक स्मोक जो है उसके असरात रहने चाहिए। अगर आपको किसी भी तरह का उसके अंदर शाइनिंग पार्टिकल्स दिखते हैं या कोई हिस्सा जो है वो शाइन में रहता है और बाकी की ट्रे या जो ऑब्जेक्ट जिसके ऊपर उन्होंने टेस्ट किया वो खाली ब्लैक स्मोक शो करता है, तो उसके अंदर केमिकल के मिक्सिंग के भी सिम्टम मौजूद होंगे। मैं कोशिश करूँगा इस वीडियो के अंदर एक छोटा सा सैंपल वीडियो अटैच कर दूँगा आपके रेफरेंस के लिए। और जब जो ये चीज़ें वो कर चुके हैं तो थ्रोटल बॉडी सर्विस ये कंपल्सरी है इस टेस्ट के लिए। और उसके बाद आपने उनको कहना है कि स्कैनर के थ्रू जो गाड़ी की क्लच लर्निंग और गियर बॉक्स लर्निंग होती है उन्होंने वो परफॉर्म करनी है। और PRND लर्निंग वो भी रिक्वायर्ड होगी। और जब ये इन सारी चीज़ों को एड्रेस कर देंगे तो इंशाल्लाह आपका जर्किंग का इशू जो है वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ये बैड फ्यूल क्वालिटी की वजह से है। फ्यूल क्वालिटी जो है वो पिछले 1-1.5 साल में बहुत ज़्यादा वर्स्ट हो चुकी हुई है पाकिस्तान में। ओवरऑल ये पेट्रोल स्टेशन पे नहीं मैटर कर रहा इतना। जो सप्लाई लाइन है शायद वहाँ पे कोई डिफेक्ट है जिसको एड्रेस नहीं कर रहा। लेकिन ये वो मसले हैं जो इसके बारे में मैं भी नहीं कुछ कर सकता हूँ। गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स होते हैं, वो अगर लें एक्शन तो बड़ा कुछ पॉसिबल है। लेकिन यह है कि जो जर्किंग का इशू है एल्सन का वो एड्रेसेबल है जो तरीका मैंने बताया उसके थ्रू। और अभी हम इसके ऊपर वो टेस्ट रन करेंगे और मैं इस वीडियो को कंटिन्यू करूँगा। मैं टेस्ट नहीं दिखा सकता हूँ आपको, सॉरी, कि हम क्या कर रहे हैं। जो बेसिक मैंने बता दिया, जो लर्निंग्स हैं वही टेस्ट हैं। तो ये करने से आपका मसला हल हो जाएगा इस गाड़ी का। और ये है कि पीरियडिक मेंटेनेंस कंपल्सरी होगी जब भी आप पीरियडिक मेंटेनेंस के लिए जाएंगे। अगर आपको लगे कि ये जर्किंग का इशू वापस आ रहा है, माइनर है या एक्सट्रीम हो गया, तो दोबारा से आपने ये वाले सारे प्रोसीजर को रिपीट कर लेना है। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि मैक्सिमम लोग इससे बेनिफिट हासिल कर सकें, अपनी इशू को सॉल्व करवा सकें। जज़ाकल्लाह। अभी हमने जो इसके रिक्वायर्ड टेस्ट थे वो सारे रन किए इसके ऊपर। और उसके बाद मैं अभी आपको ना ये ड्राइव करके दिखाता हूँ कि इसका जो जर्किंग से रिलेटेड इशू था। ये देखें, अभी ये जर्क नहीं कर रही। ये करने के बाद